12,000 साल से सोया ज्वालामुखी अचानक फट पड़ा। इथियोपिया का हैली गुबी ज्वालामुखी 23 नवंबर 2025 को इरप्ट हुआ और विस्फोट इतना शक्तिशाली था कि राख का गुब्बार 14 किलोमीटर ऊपर तक पहुंच गया। सैटेलाइट इमेज दिखाती हैं कि राख और सल्फर डाइऑक्साइड की परत लाल सागर और मध्य पूर्व को पार करती हुई भारत की तरफ बढ़ रही थी। इसकी वजह से कई अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें रद्द और डाइवर्ट करनी पड़ी। पास के इलाकों में खेत और चरागाह राख से ढक गए और लोगों को सांस की समस्याएं होने लगीं। प्रकृति कितनी शक्तिशाली है, यह घटना उसका ताजा सबूत है। ऐसे और फैक्ट शॉर्ट्स के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।